हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू द चैनल। तो आज की वीडियो है वो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज हमारे साथ हैं हरमिंदर सर। हेलो। हरमिंदर सर हैं, ये यहाँ पर एसयूवी हेड हैं चमल मोटर्स। ये आज हमको डेमो देने वाले हैं टाटा हैरियर का 0 to 100 ब्रेकिंग टेस्ट, और वो भी दोनों मोड्स में, यानी सिटी मोड में और स्पोर्ट मोड में। करंटली सर हम लोग कौन से मोड में हैं? करंटली हम लोग अभी सिटी मोड में हैं। तो हम लोग सबसे पहले सिटी मोड के अंदर 0 to 100 टेस्ट करेंगे एंड देन इन स्पोर्ट मोड। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। कितना है? 13 पॉइंट समथिंग। 17.9 वो फिर मैंने किया ज़्यादा चेंज कर लेंगे एक बार दोबारा। क्लोजर टू मैंने गियर्स बहुत ज़्यादा थे उसमें। I'll say 1 2 3। ओके 1 2 go। ठीक है। मे बी सर ये डेडलाइन और Whatever। चीज भी Sports Drive mode activated. सो अब सर हम लोग करेंगे स्पोर्ट्स मोड। स्पोर्ट्स मोड। सर तो जैसे कि आपने देखा कि वी हैव हिट द 100 किलोमीटर मार्क्स इन जस्ट 12 सेकंड्स। तो दिस इज रिमार्केबल सर। City track mode activated. अब ब्रेकिंग टेस्ट करेंगे। तो नाउ वी आर परफॉर्मिंग ब्रेकिंग टेस्ट 100 to 0। वी आर एट 100 राइट नाउ। नाउ वी विल डू द ब्रेकिंग टेस्ट। 1 2 seconds we are dead to 0. This is what called braking, and we have maintained the line also. This is more important, that we have maintained the line. Car was skidding from the line. Excellent performance. तो बस आज के लिए इतना ही। एंड अगेन अ वेरी बिग थैंक्स टू मिस्टर हरमिंदर सर एंड चमल मोटर्स हु मेड दिस वीडियो पॉसिबल। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसको लाइक करना और शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको टाटा हैरियर की परफॉर्मेंस कैसी लगी। तो चलिए जाते जाते मैं आपको एक अपडेट और देता हूँ कि टाटा हैरियर का डिटेल रिव्यू, जिसके अंदर हमने एक्सप्लेन किया है कि वो कौन से फीचर्स इसको सेगमेंट में बेटर बनाते हैं, बेस्ट बनाते हैं, आने वाला है 8 फरवरी को सुबह 10 बजे। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि अपडेट जो है आप मिस ना करें। और जाते जाते मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि टाटा हैरियर वर्सेस जीप कंपेयर्स का डिटेल कंपैरिजन जो है वो चैनल पे ऑलरेडी अपलोड किया है, तो उसका लिंक आपको आई के बटन में आ रहा होगा, तो वो आप जाके देखिए। सो ऑन दिस नोट लेट्स सम अप द वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अंटिल नेक्स्ट वीडियो कीप योर स्पिरिट हाई, ड्राइव सेफ, जय हिंद।